بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي القرش الهاشمي أبي القاسم محمد المعصومين المنتجبين المظلومين الذين أزهد الله عنهم الرجس وتأخرهم تطهيرا سبحانه وتعالى في مقتم كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب قدم الله اللهم صل على محمد وآل محمد سلام کے جو مسلسل اپنی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال کرنے والا ہے بے شک بے شک یہ روحانی عمل تسلسل کے ساتھ جاری و ساری ہے الحمدللہ اور آج ہمارے اردن عزیز شاہد بھائی کے گھر پر یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اور شاہد کے معنی ہے گواہ سبحان اللہ کیا بات کے معنی ہے گواہ گواہ کے اور میں نے سورہ مبارکہ رات کی ایک آخری آیت کے ایک حصے کی تلاوت کا شرف حاصل کیا جس میں خالق دو جہاں نے فرمایا قل کہہ دیجئے کفا باللہ اللہ کافی ہے سبحان اللہ شہیدم بینی و بینکم تمہارے اور میرے درمیان اللہ گواہی کے لیے کافی ہے اور وہ کافی ہے ومن عنده علم الکتاب جس کے پاس پوری کتاب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھیے معاملے میں گواہ کا بڑا کردار ہوا کرتا ہے جب تو اپنی عدالت کے کمرے میں بیٹھا ہوا ہے یا جگہ پر بیٹھا ہوا ہے کہ جہاں پر اس نے فیصلہ کرنا ہے واقعہ ہو چکا اب ایک جج کس طرح اس واقعے کے مطابق فیصلہ کرے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ عدالت کو اس کا حق مل جائے اور جس نے ظلم کیا ہے اسے عبرتناک سزا مل جائے واقعی بہت توجہ کریے گا بسم اللہ اس کا مطلب ہے کہ گواہ کی بہت اہمیت گواہ کی بہت اہمیت ہے اچھا جو اپنے رسول کی رسالت کی گواہی دے رہا ہے وہی بنانے والا ہے کیا بات ہے اور جو بنانے والا ہے وہ ہر شے پر قادر ہے بے شک بے شک سبحان اللہ بنانے والا ہر شے پر قادر ہے لیکن پروردگار عالم نے نصاب شہادت کا خیال رکھتے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ نصاب شہادت تنہے تنہا اس کی بھی گواہی کو مانا جا سکتا ہے لیکن نصاب شہادت کے دو گواہ ہونے چاہیے پروردگار عالم نے اپنے نبی کی نبوت کی رسالت کی گواہی کے لیے نبوت رسالت کی گواہی کے لیے اس بات کا خیال رکھا کہ خود ہر شے پر قادر ہوتے ہوئے خود بھی گواہی دی سبحان اللہ اور اپنی گواہی کے ساتھ معتبر گواہی کائنات کی اس ہستی کو سمجھا جسے پروردگار عالم نے پوری کتاب کا علم عطا کیا اب دنیا خود فیصلہ کر لے ہم اسے امام مانے جو نبوت رسالت کی گواہی دیتا ہوا نظر آئے یا وہ جو نبوت رسالت میں شک کرتا ہوا نظر آئے چاہیے تھا کہ بس بیان کر دیا جاتا گواہ دوسرے گواہ کا
परवरदिगार आलम के कलाम की का एजाज ये है कि वो अक्सर मकामात पर नाम नहीं लेता लेकिन सिफात को बयान करता है। वो गवाह जिसके पास पूरी किताब का इल्म है, तो हम पूरी किताब रखने वाले को अपना इमाम माने या उन्हें मानेंगे जिन्हें सूरह बकरा भी बमुश्किल याद हुई हो। जिसके पास पूरी किताब का इल्म है, बहुत तवज्जो करिएगा, अब पूरी किताब पे इल्म तो कोई दावा नहीं कर सकता। कोई दावा नहीं कर सकता, अगर कोई दावा करेगा तो उसके दावे को रद्द कर दिया जाएगा। लेकिन जब परवरदिगार आलम खुद अपने कलाम में गवाही दे कि उसके पास पूरी किताब का इल्म है, तो कितना किताब का इल्म है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जिसके पास किताब का पूरी का इल्म था, उन्होंने तो कहा मैं बता सकता हूँ कि कौन सी आयत मक्के में कौन सी आयत मदीने में नाजिल हुई, कौन सी आयत नासिख है, कौन सी आयत मंसूख है, कौन सी आयत मुअक्कल है, कौन सी आयत मुशाबे है। और उसके बाद न सिर्फ इसी किताब का इल्म बल्कि क्या फरमाते हैं, अगर मेरे लिए मसनद कजा बिछा दी जाए तो मैं तौरात वालों को तौरात से जवाब दूंगा, इंजील से जवाब दूंगा, वालों को जबूर से जवाब दूंगा, कुरान वालों को कुरान से जवाब दूंगा। वो तो गवाह ऐसे हैं, लोग जमीन के रास्तों को भूल जाते हैं, ये तो वो हैं जो कह फरमाते हुए नजर आते हैं, मैं जमीन के रास्तों ज्यादा आसमान के रास्तों पर सलवात पढ़ूं बाबा। इतनी अजीम हस्तियां के जिनकी गवाहियों को परवरदिगार आलम भी माने, जिनकी गवाहियों को नसारे नजरान भी माने, उनकी गवाही को रद्द कर दिया गया। और जब गवाही को रद्द कर दिया गया तो मेरी शहजादी दरबार से कामिल तरीन हस्तियां जिनकी गवाही को रद्द किया गया, एक जुमला आलम मसाइब का भी है कि जहां हुसैन इब्ने अली ने परवरदिगार को गवाह बनाया, परवरदिगार को गवाह रहना, अब मैं उसे भेज रहा हूँ जो मेरे नाना की सूरत में है, जिसकी गुफ्तार और रफ्तार मेरे नाना जैसा है। परवरदिगार मैं नाना की फराक जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता था, उन्होंने अली अकबर की शक्ल में मुझे बेटा था फरमाया। बस अजीजो ये गम के दिन है कि जो गुजर रहे हैं, हम ये मजलिसें करके मजलूम से मोहब्बत का इजहार करते हैं और जालिम से अपनी बेजारी का और अपनी नफरत का इजहार करते हैं। वो रसूल की इकलौती बेटी जो अपने बाबा को याद करते करते इस दुनिया से रुखसत हो गई, जो आलम मसाइब में ये मर्सियां पढ़ती कि ऐ बाबा आपके बाद मुझ पर वो मुसीबतें पड़ी, अगर रोजे रोशन पर पड़ जाती तो तारीख शबो बस अजीब हो। वो मेरी शहजादी इस दुनिया से रुखसत हो गई, वो मेरी शहजादी इस दुनिया से रुखसत हो गई। मौलाए कायनात ने जनाजा तैयार किया, मैंने आखिरी जो बयान किया था कि मौलाए कायनात ने जनाजा तैयार किया, इमाम हुसैन तशरीफ लाए, लेकिन माँ ने बंदे कफन टूटे तो हाथ नम उतार हुए, आजा मेरे हुसैन, आजा मेरे हुसैन। बस अजीजों रात की तारीकी में जनाब सैयदा का जनाजा लेकर मौलाए कायनात चले, कुछ दूर आगे बढ़े, एक
मर्तबा शहजादी ज़ैनब के रोने की आवाज़ को महसूस किया। कहा बेटा हसन महल को पहले पहुंचा दो। इमाम हसन ने अर्ज किया बाबा ये मदीना है, रात की तारीखी है, आप साथ हैं। एक मर्तबा मौला का इनाम ने फरमाया ऐ बेटा हसन मैं गवारा नहीं कर सकता कि मेरी बेटी ज़ैनब की आवाज़ किसी के कान तक पहुंचे। मैं कहूँ मौला ये मदीना है, मदीना है, आप तो गवारा नहीं है कि मेरी शहजादी की आवाज़ किसी के कानों तक पहुंचे। ऐ मौला 61 हिजरी में वो जमाना आएगा, यही मेरी शहजादी होगी, कूफे और शाम के बाजार होंगे और मनादी ये निदा देंगे ऐ कूफे वालों, ऐ शाम वालों तमाशा देखने आओ रसूल की बेटियां। हमारे इस अमल को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और हाजतें खुदावंदा जनाब जहरा के सदके में और उनकी आल के सदके में हमारी दुआओं और हाजतों को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर। हमारे शाहिद भाई उनके अहल खाने की तौफीकात में इज़ाफ़ा फरमाए, उनकी इस खिदमत को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए, उनकी सआदतों और बरकतों से मालामाल फरमाए, उनके मरहूमीन की मग़फ़रत फरमाए। हम में जो बीमार हाल है तमाम को सेहत तंदुरुस्ती और उम्र अता फरमाए। हमारी जिंदगी में जो मुश्किल है उन मुश्किल को तू आसानी और तकलीफ फरमाए। तमाम रहमतों और बरकतों का नजूर फरमाए, हमारी दुआओं और हाजतों को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए, जो तालीम हासिल कर उन तमाम को कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। समझ के इनकार में हमारे बरादरान जो यहाँ पर कोशिशें करते खुदावंदा तमाम की खिदमात और कोशिशों को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। इमाम ज़मान के कल्ब नाज़िम को हमसे राज़ी खुशनूर फरमाए, हमारे मदर भाई को सेहत अता फरमाए, खुदावंदा इनकी इस खिदमत को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। हज व ज़ियारात के मुतमन्नीन हज व ज़ियारात का शरफ अता फरमाए। जहाँ जहाँ जुल्म हो रहा है मुसलमानों में खुदावंदा उस जुल्म का खात्मा फरमाए, आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक कायम फरमाए। इमाम ज़मान के कल्ब हमारे जिन बुजुर्गों ने सोसाइटी को कायम किया था खुदावंदा उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, कब्र पर अपनी रहमतों की बारिश फरमाए। खुदावंदा हम सबको अमल खैर की तौफीक अता फरमाए। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर में तअज़ीम फरमाए, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।